The second session that is of MS Excel, and this will go into, for example, the things that we need the most, how to design automated attendance sheets and mark sheets, as well as how to make the reports, that is the report cards, after the after the mark sheets have been completed. So these three components will be today's work. But before that, I wish to congratulate everybody for going through the first phase and coming to the next one. There are certain people who did not attend the first paper, and therefore they do not qualify for the certification. I wish that they should go for the first one and be eligible, because MS Excel is a part and parcel of our life. Thank you. So Saloni ma'am, over to you, please. Good morning, everyone. Good morning. Good morning, ma'am. Some of the teachers have not, the invite is not visible, meeting is not visible. I just invite them. Okay, the meeting is not visible to them. Yes, okay. In training. Just okay. I'll invite. Right. Yeah. Okay. So we discussed last Sunday, we discussed about Microsoft Excel and what are the what is Microsoft Excel, or what is spreadsheet, why we use Excel worksheet, tabs, and different groups and cell, what is column heading, row heading, range, scroll bars, how to insert sheet, how to increment the sheet, how to open Excel worksheet, and how to enter the data. And most important, how to work with a formula. So I just going to share my screen. So today we will learn about how to make an attendance sheet. Okay, so this is the attendance sheet. If I change the month, suppose I need October attendance sheet, so it will come October attendance sheet. So how, and you can calculate the number of days, number of present, and whatever you want to do, percentage and all, you can do it with this sheet. Okay, so just you have to change the formula. No need to put again and again in the attendance sheet every month. You just change here the month, and automatically it will change the dates and days. Okay, so how can we do this? Let's take a new sheet, new workbook. So first of all, I just told you what is referencing. You know that when we use formula, we need three types of referencing. One is relative, one is absolute, and third one is mixed referencing. Okay, so when I type some values, suppose I'm typing some values, and here also any values, and I'm typing a formula here, equal, you know that formula starts with an equal sign. This multiply this. So, and I just drag it. So it is a relative referencing, because where cells are changing in each cell. See, it is A1 multiply B1. Now it is changes A2 multiply B2, and this is A3 multiply B3 and A4. Both cells are changing. Okay. Now, if you have a one value only in this cell, and I'm just trying to write, Vicky, I had to multiply 20 into 50, 30 into 50, 40 into 50. Or if I use this formula, this A1 multiply B1, same formula, and I just drag it, it will show you 0. See, because I have this cell only, and this is A2, B2. In B2, there is nothing.
there is no value. So how can we do this? So we have to make use the absolute reference. So select this cell, press the F4 key. You can note down even, press the F4 key to make it fixed. Now this is a fixed cell and you can calculate the values like this. Okay, so this is a absolute referencing when we use dollar before a column or dollar before a row number, column number or row number. Then when you see the formula, see A2 result is changing, but this cell is remain same in each cell. See, we have used, just put a F4 key, select the cell F4, it will make the fixed cell. And even you can make, and third one is mixed referencing, means either you can make the row or column. If you want to make a column fixed, then you just remove this and drag and drop. So what is the answer? It is zero, because I just want to, this is my row, first row. So I just change it to dollar here. So my value is 50. So I just drag it, then it will show you the value. So this is called mixed referencing. If you use a dollar before a row or dollar sign before a column. So this is all about the referencing. So this is very important referencing, because if you don't know about the referencing, you cannot understand the how to make attendance sheet and how to make a mark list and all, right? So first of all, I just take a heading, attendance for the month. I just select the cell and merge it center and make it bold, and you can use these referencing even. Now for this, I want here list of months. So for this, I take another sheet, I just put January, and I will drag it up to December, right? Up to December, I just drag it. And if you want ki holidays, kabhi abhi agar koi any holiday is coming on, so I will write, just type the holidays. So I have another sheet, I have written some holidays here. Just a minute, I just copy paste this. I have written some dates, okay, in the next month or for the 2 months, right? So I just copy paste here. Okay, so these are the holidays I've just taken. You can take any holidays which comes in the next month. So okay, so this is a list, this is a month list. I just want here key month list, it will display here. So I will go to the data tab. There is an option validation. Click on the data validation. Select here custom and select the formula. Select the range. Data validation. Select list, because we have the list, and just select the range. Press the OK. Now you see a list is month wise list come. See, if select the month only here, and automatically change the all the dates and days. Okay. Now I want here the first date. What is the first date? Just merge the cells. So what is the function for that? Equal, note down, date value, the function name, date value, bracket start. I want first date, and I just concatenate with, for concatenation we use the ampersand sign, ampersand, and this is a value which we concatenate. This is a month. Close it, it will show you this value. So I just go to control 1 and go to date and choose the date format, any date format which you want. Suppose I just select this one, it will show you this. So I just change the month to
state. Okay. Now I want last date of the month. Last date of the month. We just merge the cell also. Merged it. And we use another formula, that is end of month. EO month. Bracket start. This is start date. This is our start date. Okay. Comma. If I type 1 month, it will show you November to December. So I just put zero because I want same month last date. So just, and now again there is a reference. I just select this date and there is a format painter. Use this format painter and just click on it. See. So whenever I change the date, it automatically changes. Which month you want, it automatically change. Now, I just write down here. Excuse me, ma'am, समझ नहीं आया ये हमें ना बिल्कुल भी मेरे को नहीं आया. I don't know about others कि because I don't know इतना जल्दी जल्दी हम लोग समझ पा रहे हैं. कस्टम पे जाना, वहाँ से निकालना. मैम कस्टम तो मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था कि हाउ टू गो टू द कस्टम कंट्रोल वन. तो ये सारा फॉर्मेट सेल आएगा और यहाँ से आपको सब सारे ऑप्शंस आर अवेलेबल. नंबर अलाइनमेंट टेक्स्ट. हाँ, एक बात सुनो सलोनी मैम, हमें ना स्टेप्स लिखा दो. हमें स्टेप्स लिखा दो, हम इतना ओरली याद नहीं रख पाएंगे. मैम आप ऑरली क्यों याद रख रहे हैं? आप यू जस्ट नोट डाउन ना. आई हैव टोल्ड यू कि नोट डाउन द फंक्शंस बिकॉज दीज आर द वेरी इंपॉर्टेंट फंक्शन. यू जस्ट नोट डाउन व्हाट आई. सलोनी आप तो बहुत फास्ट बोल रहे हो ना. आपको तो आता है क्योंकि हमें पता है हमारे को स्टार्ट करना है अभी ये चीज. ऐसे तो हम करते हैं ये काम, बहुत सारे किए हैं ऐसे, बट इस तरह से नहीं करते हम. ठीक है, हम लेंदी एक एक करके उठा के चेंज करते हैं. ठीक है मैम, मैं दोबारा से बताती हूँ आपको. आप हमें फर्स्ट स्टेप है, हमने स्टार्टिंग डेट लेनी है, उसके लिए फर्स्ट स्टेप बता दो. स्टार्टिंग डेट फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू टेक मंथ. मैम मैंने एक लिस्ट बनाई है यहाँ पर. आई हैव मेड ए लिस्ट हियर. आप उसको बनाने आती है ड्रैगन ड्रॉप करके पास करिए. फॉर मंथ फोर मंथ मैम ये डेट, ये मंथ्स हमने भी लिखने हैं ऐसे वहाँ पे. बिल्कुल मैम बिल्कुल. अदरवाइज अगर आप ये मंथ्स नहीं लोगे तो कुछ भी नहीं होगा. तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो आपने यहाँ पर जनवरी लिखा. जस्ट टाइप जनवरी एंड जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप. यू विल गेट द लिस्ट ऑफ द मंथ्स. जस्ट टाइप जनवरी एंड जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप एंड इट विल शो यू ऑल द मंथ्स जनवरी टू डिसम्बर. And I just put here manually. These days are manually dates. You can just put here the 2nd October, MMDDYY format. Okay, MMDDYY format, 4x Y. ये वाला जो ये जो holidays हैं, ये हमें कहाँ से मिलेंगी? ये हमें कैलेंडर कैलेंडर में से मिल जाएंगी. आपको नेट से मिल जाएंगी. तो आप टाइप कर लोगे यहाँ पर holidays के dates टाइप कर लेना. You have to type this, these dates. Or you can just copy paste from the internet. आपको internet से मिल जाएंगी कि कौन कौन सी holidays हमें आगे फर्दर आ रही है. तो आप नोट डाउन कर लो जस्ट. ठीक है, ये तो आपको मैनुअली टाइप करनी पड़ेगी ना, क्योंकि इसके लिए तो कुछ ऑटोमेटिक है नहीं. राइट, तो ये आपको मिल जाएगा. जस्ट आई जस्ट अगेन टाइप द जनवरी जनवरी और ड्रैग इट टू दिसंबर. मैंने दिसंबर तक ड्रैग कर लिया. और यहाँ पर आपको क्या करना है, सी गो टू डाटा. देयर इज अ वैलिडेशन टूल. प्लीज टीचर्स म्यूट योर सेल्फ. या सो टेक अ दिस इज अ डाटा वैलिडेशन. In the validation criteria, just select list because I want month list here. Select list or click on the source. What is the source? Just click on it and go to the second sheet. Select this range and press the OK. Now you see this is a different month. Even you can type a full month name. Okay, I just
because there are three letters, you can take full. It is your choice, okay? And you can make it colorful also. I just remember this is a my month list, okay? Understood now, ma'am? You can change the month, right? Now I just take first. Excuse me, Saloni ma'am. Excuse me, Saloni ma'am. Yes, ma'am. आपने डेटा वैलिडेशन कहाँ से लिया था? मैम गो टू डेटा, देयर इज अ डेटा वैलिडेशन हियर, टेक अ लिस्ट. ये देखो छोटा सा एक टूल है, नेक्स्ट टू कॉलम्स के साथ. ओके, दैट इज इन द डेटा टूल. इट इज इन द डेटा टूल, है ना? डेटा टैब. इट इज इन द डेटा टैब. और ये देखो डेटा टूल्स के अंदर द ग्रुप इज डेटा टूल एंड जस्ट सिलेक्ट डेटा वैलिडेशन लिस्ट. ओके किया तो ये लिस्ट ऑटोमेटिकली फेच हो जाती है नेक्स्ट प्रीवियस शीट से, जो भी जिस शीट का आपने सोर्स दिया होता है उसको. ठीक है, आई हैव गिवन दिस सोर्स ना. नाउ फर्स्ट डेट. ओके, इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क इन द लास्ट एंड ऑफ द सेशन. ओके, या सो नाउ आई वॉन्ट फर्स्ट डेट. सो यूज दिस फंक्शन. दिस इज अ फंक्शन इक्वल डेट वैल्यू. Date value function. Okay, I want first date and concatenate with this month. Sorry, ampersand concatenate. This is a cell E1. You can type it or you just select it. Okay, it will show you the first date. So what is the formula function? Date value. I select first date within quotation mark and concatenate. This is a concatenate sign. Ampersand sign is a concatenation sign. And I want to concatenate this cell. Okay. So just press the enter key. It will show you the first date. Clear? This is a date value function. Note down. Please note down this function. Date value equal date value. First date within quotation mark. Ampersand sign. We use this sign for the concatenation. Okay. So joining the months and all. Okay, so ampersand sign, and this is a month cell, so E1, right? My cell is E1 here. See, this is October is in E1. I just type E1. Okay, so just press the enter key. It will show you the first date. Now I want last date. So for this there is another function, EO month, end of month function is there. End of month, what is the criteria? Start date or month. I just select this comma zero. Why we put zero? Because I need same month, which is same month ki last date. I need last date. Just enter it, so it will show you the last date. When I change the day, automatically it will show you the any. Right? And this will work according to your system date. You have the system key data. This is your system date at the task bar. Right side you see the system date. So ye accordingly ye work karega according to your system date. Okay? Whatever you change the month, you can change it. It will show you the first date and last date. Now I want यहाँ से मुझे हेडिंग डालने हैं, एडमिशन नंबर और नेम ले लेते हैं. ओके, सो आई जस्ट वांट 10. मैं कुछ राइट डाउन कर लेती हूँ एंड जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप 10 ले लेती हूँ. टेक 10. नेम 1 नेम. नाउ दिस इज अ सेल. हाउ टू एडिट द सेल? हम एडिट कैसे कर सकते हैं सेल को? जस्ट प्रेस दैट F2 की. जस्ट टेक 2 और ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेते हैं. नाउ आई वांट हियर कि मैंने यहाँ पर ये डेट इधर लेके आनी है, तो मैं क्या करूँगी? इक्वल आई विल सिलेक्ट दिस सेल G1. इट विल शो यू द डेट, बट आई वांट ओनली 1, 1, 2, 3 ऑन. ठीक है, मुझे वही चाहिए सिर्फ. आई विल प्रेस Control one में मैं custom पे जाऊंगी और I just type here B only.
मुझे सिर्फ डेट का डेट फर्स्ट चाहिए. दिस इज अ सैंपल. सैंपल में देखो आपको वन नजर आ रहा होगा. इट विल शो यू वन. वन आ गया आपको. अब मुझे सेकेंड डेट चाहिए तो इसके लिए मुझे क्या इफ कंडीशन लगानी पड़ेगी. तो इसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है. इफ हम सबसे ज़्यादा यूज करते हैं एक्सेल में कि यूज इफ स्टेटमेंट इफ फंक्शन. इफ इस डेट सी सिक्स में मेरी फर्स्ट डेट आ गई है लेस देन दिस डेट. अब ये तो हमारा क्या है फिक्स सेल है. दिस इज अ फिक्स सेल. तो मैं इसको क्या कर दूंगी फिक्स सेल बना दूंगी. आई सिलेक्ट दिस और प्रेस द एफ फोर की. मैंने आपको पहले भी बताया कि फॉर फिक्सिंग वी यूज एफ फॉर फंक्शन की. एफ फॉर फंक्शन की वी यूज टू मेक अ सेल फिक्स. इफ दिस डेट लेस देन है इस दिस डेट से क्या करें इस डेट में एक एक डेट प्लस करता रहे वन वन प्लस करता रहे और फॉर फॉल्स आई जस्ट ब्लैंक सेल और उसके बाद कुछ ना दिखाए राइट और सेकंड क्लोज. अब आप इसको फॉर्मेट को कॉपी कर सकते हैं दिस और जस्ट ड्रैग इट 31. मंथ ऑफ सितंबर आई लिख गया अगर मैं चेंज कर देती हूँ तो अक्टूबर बना देती हूँ 31. अब अगर आप वेब लेते हो ऑटोमेटिकली टेक 29 तो 29. सो नाउ आई वांट कि ये तो काफ़ी बड़ा हो गया तो क्या करती Saloni ma'am, your voice is not coming clear here. I'm not able to hear you properly. I don't know about others. Hello? Yes, ma'am. The voice is breaking. Okay. Have you understood this concept? Or I repeat? Ma'am, ye formula samajh nahi aaya, to be very frank. मैम रिपीट कर दो सलोनी मैम प्लीज. ओके थोड़ा सा बड़ा कर दो फॉन्ट नजर नहीं आ रहा थोड़ा बड़ा कर दो. ओके मैम फर्स्ट मैंने क्या किया जस्ट इक्वल और ये फर्स्ट स्टेट का फॉर्मेट ले लिया जस्ट प्रेस द एंटर की तो ये वन आ जाएगा. मैंने पहले फुल डेट आ रही थी तो ये वन कैसे आया मैंने कंट्रोल वन प्रेस किया था और कस्टम में मैंने ये डी टाइप कर दिया था. यहाँ पर कस्टम मैंने लास्ट टाइम भी आपको बताया था कस्टम के बारे में तो कस्टम में जाके मैंने इसको डी टाइप कर दिया तो इट विल टेक ओनली डे डे वन. ये वन ले लिया उसने. अब आपको सेकंड डेट चाहिए तो आप क्या फार्मूला यूज़ करोगे इफ कंडीशन लगाएंगे. इफ फार्मूला नोट डाउन द इफ फार्मूला. इफ फार्मूला आप यूज़ करोगे इक्वल मैम फॉन्ट साइज बड़ा कर दो थोड़ा. Saloni ma'am, you are muted. Could you please unmute yourself? Sunin raha, Saloni ma'am, kya bol Saloni?
somebody makes me muted na, because all are presenters. I have not muted myself. I don't know, ma'am. See, equal, this is the first date. Just press it. It will take one. Okay, now I want second date. So is for this, we use the if condition formula. Okay, if condition ek function hai, equal if bracket start, if this date less than at this date ke, this is the last date, and make it fixed using the F4 key. ठीक है, F4 key से मैंने इसको fix बना दिया. मैंने आपको अभी referencing बताई थी कि fix कैसे करना है cell को, क्योंकि ये हमें चेंज नहीं करना है इसकी पोजीशन. अगर मैं इसको चेंज करूंगी तो इट विल शो यू द जीरोस. ठीक है, अगर मैं K1 ही लेती हूँ और इट विल शो यू द जीरो, क्योंकि ये भी मूव करेगा साथ साथ, तो इसलिए मैंने इसको क्या बना दिया, फिक्स बना दिया. ओके, कोमा. तो मेरी ट्रू कंडीशन क्या होगी कि मेरी जो ये सेल है प्लस वन, फिर मैंने क्लिक किया है और C6+1 आप मैनुअली भी टाइप कर सकते हो कि इस सेल में एक प्लस हो जाए डेट, तो 1+1 क्या हो जाएगा, 2. और अदरवाइज वो क्या शो करे, ब्लैंक सेल शो करे. अगर ये मोर देन हो जाती है तो वो ब्लैंक सेल सेल शो करे. और अगर आपने इसको एंटर प्रेस किया तो ये देखो 2 आ गया. ठीक है, और अगर आप ड्रैग एंड ड्रॉप करते हो अप टू, ठीक है, यहाँ तक मैंने यहाँ तक ले लिया, यहाँ पर जरूरत नहीं है, डिलीट कर सकते हैं. तो मैंने यहाँ तक ले लिया आपको. इफ आई चेंज द मंथ, इट विल ऑटोमेटिकली चेंज इट. ठीक है, सारी चेंज हो जाएंगी मंथ के अकॉर्डिंग. और लास्ट में आप देखो 31 भी आ गया. आई चेंज अगस्त, आई चेंज सितंबर, ऑटोमेटिकली आपकी डेट्स चेंज हो जाएंगी. ठीक है, नाउ आई वांट कि यहाँ पर मेरे डेज और वीक्स भी आ जाए. उसके लिए अनदर फंक्शन है टेक्स्ट फंक्शन. वी यूज इक्वल टेक्स्ट फंक्शन. टेक्स्ट में मुझे सेल चाहिए दिस वन C6. मुझे क्या चाहिए आपको, ट्रिपल DDD इन कोटेशन मार्क, टाइप 3 times DDD. दिस इज फॉर द डेज ऑफ week. Just press, it will show you Tuesday. So I guess September 1st is Tuesday. You can check or just drag and drop. So see, today is 20, so Sunday hai, so automatically it will show you Sunday. Aur agar main month change karti hu, October mein jaate hain, to automatically ye days apne aap change ho jayenge. Okay, yahan se yahan tak drag. Right, so this is a all date formulas. ये सारे date के formulas हैं. अब यहाँ पर जो भी आप present वगैरह लगाते हो के लिए, now आप चाहते हो कि ये थोड़ा बड़े बड़े cells हैं, इसको थोड़ा सा हम equal कर लें, तो select it, range up to this, और आप just एक cell को आप थोड़ा तो साइज को कम कर लेते, चाहते थोड़ा सा और हो जाए तो भी हम छोटा कर लेते, थोड़ा सा साइज बहुत बड़ा है. अब आप इसकी फॉर्मेटिंग चेंज करना चाहते हैं. इफ यू वांट टू फॉर्मेट इन अनदर फॉर्मेट, तो देयर इज अ फॉर्मेट, आप किसी भी फॉर्मेट में ले सकते हो. इस तरह से आपको क्लियर हो जाएगा. ये होल्ड कर सकते हैं, कलर भी चेंज कर सकते हैं, बोल्ड इट यहाँ से भी आप कर सकते हैं. मैंने क्या किया है, इसको मैंने यहाँ से सिलेक्ट किया. देयर इज द ओरिएंटेशन ऑफ टेक्स्ट, आप कोई भी ओरिएंटेशन ले सकते हो टेक्स्ट की, एनी ओरिएंटेशन, टेक्स्ट डाउन, टेक्स्ट अप, वर्टिकल, टेक्स्ट अप. ठीक है, इन दिस वे यू कैन यूज दिस.
और फिर हॉलीडेज के लिए, अगर आप हॉलीडेज के लिए लेना चाहती हो तो मैं क्या करूँगी, इसको इस रेंज को सिलेक्ट कर लूँगी। यहाँ पर बहुत ध्यान से समझने वाली बात है क्योंकि ये सबसे ज़्यादा थोड़ा अलग फॉर्मूला है हॉलीडेज के लिए। यहाँ पर हमें क्या होता है कि ये डेज तो हमारे फिक्स है, जनवरी मंथ तो हमारे फिक्स है, जनवरी टू दिसंबर आएगा, लेकिन यहाँ पर हॉलीडेज की जो डेट्स है वो बड़ी डिफरेंट डिफरेंट है। इसके लिए मैं क्या करूँगी, मैं डेट को सिलेक्ट कर लूँगी, ठीक है। इसके लिए हमारे पास फॉर्मूला से एक डिफाइंड नेम का ऑप्शन होता है, डिफाइंड डिफाइंड नेम्स के अंदर डिफाइंड का एक नेम रखती है और रेंज मेरी ये मेरी रेंज का नाम क्या हो गया, उसकी बात की कैसे मैंने किया, मैंने इसको सिलेक्ट कर दिया, फाइल नेम में गई, यहाँ पर मैंने नेम दे दिया, अगर दोबारा देने की कोशिश और ब्रेकिंग अ लॉट, हेलो मैम यू आर नॉट, मैम वॉइस इज ब्रेक, वॉइस इज Now I'm audible. Hello. Yes, ma'am. I just take holiday here. So, ये holidays की name already exist बता रहा है. Name should be unique. तो मैंने already इसको दिया हुआ है holiday. ठीक है, range देखो यहाँ पर ही आ रही है. जब मैंने range select की तो उसका name यहाँ पर देखो name box में क्या आ रहा है, holiday. ठीक है, देखो मैंने पूरी रेंज सेलेक्ट की तो यहाँ पर हॉलीडे आ रहा है, तो इसका इस रेंज का क्या नेम डाल दिया मैंने, हॉलीडे. ठीक है, तो इसको कैसे यूज़ करना है, तो इसका एक फॉर्मूला है जो बड़े ध्यान से समझना है क्योंकि थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है. तो यहाँ पर आप यहाँ पर हम ले लेते हैं हॉलीडे का फॉर्मूला, थोड़ा सा मैं बड़ा कर देती तो आपको नजर आए, जस्ट अ मिनट. सी इफ वी यूज अगेन इफ स्टेटमेंट, इफ नोट डाउन कि मेरा जो सेल है सी दिस वन सी सिक्स, इफ इट इज ब्लैंक, अगर यहाँ पर कोई डे नहीं है, जैसे कि मेरे 29 के बाद कोई डेज नहीं आएंगे, ठीक है, अगर ये ब्लैंक है तो वो शो करे वन, ठीक है, अदरवाइज वो एक फॉर्मूला लगाए कि मैच करे, मैच इज अनदर फंक्शन, ठीक है, इसमें मैं मैच यूज कर रही हूँ, अनदर फंक्शन मैच यूज करे किससे, इस डे से कोमा तब हॉलीडे के साथ. तो मेरे पास ऑलरेडी मेरी रेंज है, ऑटोमेटिकली यहाँ पर आपको हॉलीडे मैच करेगा, हॉलीडे अब यहाँ टाइप कर लो हॉलीडे और ज़ीरो, ठीक है, अदरवाइज ज़ीरो, अगर मेरा ये हॉलीडे नहीं है, अगर मैच कर नहीं मैच कर रहा तो वो ज़ीरो शो करे. आई जस्ट क्लोज इट, तो आपको यहाँ पर हैश साइन नज़र आ रहा है, ठीक है, और अगर मैं इसको ड्रैग करती हूँ, देखो यहाँ मेरी फर्स्ट हॉलीडे आ गई, बाकियों में ये क्या शो कर रहा है, एरर शो कर रहा है मेरे, लेकिन जो मेरी हॉलीडेज मैंने डाली हुई है, ये सेकेंड हॉलीडे आ गई, दिस थर्ड वन एंड दिस इज मैंने डाली हुई अक्टूबर मंथ की, वो सारी आपको डिस्प्ले करेगा. सेकंड मैंने क्या क्या डाला है, सेकंड 10 15 20 30. तो जब मैं यहाँ इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगी अप टू दिस रेंज, ये आपको ये फोर, तो मेरी अक्टूबर में फोर हॉलीडेज आ रही हैं, ठीक है, थीके? तो ये क्या शो करता है, आपको एरर शो कर रहा है. अगर मैं मंथ चेंज करती हूँ तो आगे की हॉलीडेज दिखाता है कि ये फिफ्थ हॉलीडेज है, सिक्स्थ हॉलीडेज है, मतलब वो काउंट करेगा. अगर आप बिगनिंग से आप काउंट करवाना चाहते हैं, टोटल हॉलीडेज भी आप यहाँ पर काउंट करवा सकते हो कि मेरी कितनी हॉलीडेज एक साल में आई, ठीक है. मैंने अभी
अक्टूबर मंथ का लिया है, तो ये फर्स्ट हॉलीडे आ गई, लेकिन ये मेरे को ये चाहिए कि ये एरर ना शो करे, इस तरह से एरर ना शो करे, कोई वैल्यू शो कर देती। इसमें हम एक और फंक्शन लगा सकते हैं, इफ एरर ब्रैकेट स्टार्ट, इफ एरर एक अनदर फंक्शन है, इफ एरर अगर एरर आ रही है तो वो क्या शो करे, जीरो शो कर दे। तो देखो उसने जीरो शो कर दिया, और आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर दोगे तो बाकी सारे जीरो हो जाएंगे। तो मुझे क्या शो कर रहा है, नंबर ऑफ हॉलीडेज की 4 हॉलीडेज आपने इस मंथ में हैं, और बाकी वो शो कर रहा है जीरो। देखिए आपकी हॉलीडे का फॉर्मूला है, अगर आप नोट डाउन करना चाहते हो तो नोट डाउन। मैम इंस्टेड ऑफ पुटिंग जीरो देयर, इफ यू पुट अ डैश विल इट एक्सेप्ट इट? मैम यहाँ पर कोई वैल्यू आ सकती है, एनी वैल्यू यू कैन टेक ओनली। ओके, वैल्यू हैज टू बी टेकन, नॉट अ कैरेक्टर। आपको नहीं वो मैम मतलब हम आगे एक फार्मूला लगाएंगे तो उसके लिए हमें वैल्यू ही चाहिए, तो दैट्स व्हाई आई पुट द वैल्यू। ठीक है मैम, ठीक है, वो लगा सकते हैं आप विद इन कोटेशन मार्क लगा सकते हैं, लेकिन फिर आगे हम उसको प्रोसेसिंग नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमें यहाँ पर नंबर चाहिए, इसलिए यहाँ पर मैंने जीरो लिया है। आप हाइड कर सकते हो इनको, मैं वो भी बताऊंगी कि आपको ये शो ना करे, सिर्फ आपको ये शो करे तो उसके लिए भी आपको आप शो कर मतलब कि इसको हाइड कर सकते हैं। ठीक है, ये दिस इज फॉर द हॉलीडेज। मैंने ये अभी लिया है कॉन्सेप्ट, पहले नहीं था ये कॉन्सेप्ट मेरे माइंड में, पर मैंने कहा चलो हॉलीडेज का भी ले लेते हैं। ठीक है, अब मैंने उन सेल्स को हाईलाइट करना है, जैसे संडेज को हाईलाइट करना है या हॉलीडेज को हाईलाइट करना है, ताकि मुझे पता रहे कि संडे रेड है या ये है। तो उसके लिए क्या आप क्या लगाएंगे, तो ये एक लास्ट जो आपकी वैलिडेशन रहेगी उसके लिए आप सिलेक्ट कर लो रेंज को, सिलेक्ट द रेंज, सिलेक्ट कर ली रेंज। आपके होम टैब पे आपको एक मिलेगा कंडीशनल फॉर्मेटिंग, क्या मिलेगा, कंडीशनल फॉर्मेटिंग, जस्ट क्लिक ऑन इट, और यहाँ पर न्यू रूल, और या मैनेज रूल में चले जाइए, न्यू रूल में चले जाऊंगी। ठीक है, न्यू रूल, यहाँ पर आपको लास्ट ऑप्शन है यूज ए फॉर्मूला टू डिटरमाइन विच सेल टू फॉर्मेट, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर अपना फॉर्मूला लिखेंगे, तो यहाँ जो फॉर्मूला है हाईलाइट करने के लिए इक्वल, मुझे क्या करना है, मुझे संडेज हाईलाइट करने हैं पहले, तो मैं लिखूंगी और यहाँ पर मैंने लिख दिया कि मेरा फर्स्ट सेल जो है, तो मेरा फर्स्ट सेल जो है, मेरा फर्स्ट जो डे आ रहा है वो C5 में आ रहा है, C5 में आ रहा है, तो मैं इस सेल को लिखूंगी C को, तो फिक्स कर देंगे 5th रो को। ठीक है, मेरी रो कांस्टेंट रहे और मेरे जो कॉलम है वो चेंज होते रहें, क्योंकि देखो यहाँ पर सी हॉरिजॉन्टली आपका मूव कर रहा है सेल, और 5 रो मुझे फिक्स चाहिए, तो मैंने क्या किया C$5 जो मेरा फर्स्ट डे ऑफ वीक है उसको मैंने किया, और अगर वो संडे है इक्वल्स टू संडे है तो वो क्या करे, उसको फॉर्मेट कर दे। यहाँ से आप फॉन्ट भी चेंज कर सकते हो, यहाँ से उसका कलर भी चेंज कर सकते हैं, या आप उसको फिल कर सकते हो कलर, तो मैं रेड फिल कर रही हूँ, मैंने इसको रेड फिल कर दिया। ओके कर दोगे तो जहाँ जहाँ संडे होगा वो आपकी डेट्स क्या होगी, हो जाएंगी रेड। देखो संडे हर रेड हो जाएगा। अगर मैं मंथ भी चेंज करती हूँ, यहाँ से मंथ चेंज किया तो ऑटोमेटिकली वो संडेज को अलग अलग संडे, जहाँ जहाँ संडे होगा उसी को ही करेगा। अगर आप मैनुअली करते हो तो आपको हर बार ही करना पड़ेगा, लेकिन अगर आप ऐसे ऑटोमेटिकली डायनामिक यूज करके करते हैं तो यू जस्ट चेंज द मंथ यू विल गेट द संडे। ठीक है, तो इस तरह से आपके संडे सारे हाईलाइट हो जाएंगे। एंड अगर मैं हॉलीडेज के लिए करूं तो उसके लिए थोड़ा डिफरेंट फार्मूला है हॉलीडेज के लिए, तो उसके लिए मैं क्या करूंगी, फिर से रेंज सेलेक्ट कर लूंगी, ये रेंज रेंज, ओके सेलेक्ट दिस रेंज अगेन, गो टू कंडीशनल फॉर्मेटिंग, मैनेज रूल में, न्यू रूल में चले जाएंगे। मैं दोबारा से बताती हूँ,
कंडीशनल फॉर्मेटिंग, चाहे तो आप न्यू रूल में चले जाओ चाहे आप मैनेज रूल में चले जाओ. तो मैं मैनेज रूल में गई, यहाँ पर न्यू रूल की ऑप्शन है, यूज ए फॉर्मूला. यहाँ पर आप फॉर्मूला लिखेंगे इक्वल काउंट इफ, आपने यूज किया होगा काउंट इफ, काउंट इफ. तो मेरे पास, मैंने हॉलीडेज को क्या दिया हुआ है, रेंज दी हुई है, मतलब मैंने एक डाटा नेम दिया हुआ है. तो मैं यहाँ पर लिख दूंगी हॉलीडे, हॉलीडे कोमा. तो मेरा जो हॉलीडे वाला सेल है वो मेरा जो फर्स्ट सेल है ये वाला 1, 2, 3, तो ये यहाँ पर मैं फिक्स कर दूंगी सी और डॉलर 6. यहाँ पर मेरे नंबर आ रहे हैं, डेट आ रही है, यहाँ डेट्स पे ही आपको हॉलीडेज आएंगी ना, ठीक है. इसका भी आप कलर चेंज कर दो, यहाँ पर मैं रख रही हूँ इसको ग्रीन कलर, ओके कर दूंगी. ओके, तो जहाँ जहाँ मेरी हॉलीडेज हैं, देखो 1 पे है 2 पे है 3 पे है 4 पे है, तो वहाँ वहाँ आपके हॉलीडेज. अब मैं नवंबर में चेंज करती हूँ, तो जो नवंबर में हॉलीडेज आएंगी वो कर, ठीक है. तो इसकी आप फॉर्मेटिंग कर सकते हो, इसको बॉर्डर वगैरह लगा देते हैं, मैंने कोई बॉर्डर नहीं लगाया. अब यू कैन यूज द बॉर्डर, इवन यहाँ से आप बॉर्डर शो कर दो, ठीक है. सर कि कैसे मैंने सेल दिए ये मैं अभी दोबारा भी बताऊंगी, क्योंकि मेरे को यहाँ भी पूरी रेंज चाहिए. मैं यहाँ पर एक बॉर्डर लगा देती हूँ, यहाँ पर हम बॉर्डर यूज करें, ठीक है. तो अब मुझे यहाँ भी अगर मैं कुछ प्रेजेंट वगैरह डालती हूँ, तो यहाँ भी कुछ हाईलाइट हो और एब्सेंट के लिए अलग से हो, कि एब्सेंट अपने आप रेड कलर में आए, जब मैं टाइप करूँ ए डालूँ तो वो ऑटोमेटिकली मेरा रेड कलर में आए. और अगर की को भी आप कोई कलर देना चाहते हो, नहीं तो ब्लैक, ठीक है. और अगर आप ए आप टाइप करते हो रेड और फिल भी करना चाहते हो, तो इसके लिए भी आप कंडीशनल फॉर्मेटिंग में जा सकते हो, ठीक है. और अब मैं चाहती हूँ कि ये मेरा पूरा पूरा ऐसे हाईलाइट हो, यानी कि यहाँ पर भी ये पूरा रेड आए, इधर भी रेड आए. तो आप क्या करोगे, सेम दोबारा से फॉर्मूला लगा लोगे, सिलेक्ट द रेंज, कंडीशनल फॉर्मेटिंग, एनएच रूल, न्यू रूल में, लास्ट यूज ए फॉर्मूला टू डिटरमाइन, ये लास्ट ऑप्शन यूज करके आप लिख दोगे इक्वल और आप सेल सिलेक्ट कर लोगे सेम सी डॉलर फाइव. डॉलर फाइव में ये मेरे डेज ऑफ वीक इक्वल है संडे के, संडे के इक्वल है. और आपका फॉर्मेट जो है रेड कलर हो जाए, ओके कर दो. तो देखो सारे रेड हो, वापस किसी और मंथ में जाती हूँ. तो सिमिलरली आप इनके लिए भी कर सकते हो, ये जो भी दिन सिलेक्ट करो दोबारा से, हॉलीडेज के लिए भी आप इसको हाईलाइट कर सकते हो. गो टू ए कंडीशनल फॉर्मेटिंग, न्यू रूल ले लेंगे, लास्ट फॉर्मूला इज काउंट इफ इक्वल काउंट इफ, काउंट इफ में जो मेरा फर्स्ट सेल है क्या होगा, हॉलीडे, हॉलीडे जो मैंने रेंज की उसके कोमा, और आपको ये बता यहाँ पर मेरे डेट, तो हम डॉलर रोनी मैम, योर वॉइस इज ब्रेकिंग. अभी भी हो रही है ब्रेक? हेलो, अब ठीक है. हाँ, नवंबर में देखो ऐसे ऑटोमेटिकली ये ऑटोमेटिकली इसके अकॉर्डिंग फॉर्मूला के अकॉर्डिंग ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा, ठीक है. तो मैंने अक्टूबर से स्टार्ट की थी हॉलीडेज, तो वो फर्स्ट हॉलीडेज के 2 अक्टूबर को ऐसे ही मैंने 15 मतलब मैंने अपने आप से ही डाल दी, ठीक है. तो आप ऑनलाइन भी जाके वहाँ से आपको हॉलीडे का कैलेंडर मिल जाएगा, तो आप मैनुअली टाइप कर सकते हैं. वो तो आपको मैनुअली टाइप करनी पड़ेगी, ठीक है, या कॉपी पेस्ट कर लेना डेज अगर दी होंगे, ठीक है. तो इस तरह से ये आपके ये सारे हाईलाइट हो गए. अब आप चाहते हो कि मैं ए प्रेस करूँ तो ऑटोमेटिकली रेड बोल्ड में आए वो, गो टू आप फिर रेंज सिलेक्ट कर लो पूरी की पूरी, सिलेक्ट द रेंज, ठीक है. और फिर गो टू कंडीशनल फॉर्मेटिंग, यहाँ पर एक आपको ऑप्शन मिलेगा
इक्वल टू हाईलाइट सेल रूल्स में इक्वल टू, ठीक है। यहाँ पर मैं डालती हूँ कि ए मेरा इसमें आए, यहाँ पर कुछ फॉर्मेट्स दिए हुए हैं, लाइट रेड फिल विद डार्क रेड टेक्स्ट, मैं ये ले लेती हूँ लाइट रेड फिल विद डार्क रेड टेक्स्ट, ओके कर दोगे। और अगर मैं ए प्रेस करती हूँ एब्सेंट मार्क के लिए डालती हूँ तो वो ऑटोमेटिकली देखो रेड कलर में आ रहा है, डार्क रेड कलर में आ रहा है और फिल भी हो रहा है। जहाँ जहाँ मुझे ए चाहिए, जहाँ जहाँ मुझे एब्सेंट लगानी तो ऑटोमेटिकली ये फिल हो जाएगा किसी भी सेल में जहाँ जहाँ मुझे चाहिए। से मैं पी आपका दे रहे। नाउ फाइनल फॉर्मूला, जो लास्ट फॉर्मूला है इस शीट का, कि आपको टोटल भी काउंट करने हैं यहाँ पर, टोटल प्रेजेंट कितनी है। मैंने यहाँ पर टोटल का दे दिया, टोटल आपने यूज किया है काउंट इफ, आपने काउंट इफ लगाया और आपने पूरी रेंज सेलेक्ट कर ली, इक्वल काउंट इफ तो बड़ा कर लेते चलो जाए। काउंट इफ और डाउन कर लो, काउंट इफ आपने लगाया ही हुआ है काउंट इफ का फॉर्मूला, आप क्या करते हो यहाँ पर काउंट इफ से सिलेक्ट कर लेते हो रेंज पूरी की पूरी, और आपको टोटल प्रेजेंट करवानी है, आप कोमा डाल के विद इन कोटेशन मार्क आप लिख लेते हो पी, कि वो पी काउंट करे, ठीक है। अभी यहाँ आएगा, यहाँ पर आएगा, ठीक है। अभी मैंने कोई भी पी नहीं डाला है तो मैं डालती हूँ पी, तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर आपका यहाँ पर दोबारा से लिखते हैं काउंट इफ, ये वाली सेल रेंज देंगे कोमा, ये आपने यूज किया है, ठीक है। अब ये देखो मैंने फोर प्रेजेंट लगाई, अब मैं संडे में भी प्रेजेंट लगा रही काउंट कर रहा है तो ये तो गलत हो गया, और मैं हॉलीडे में भी पी लगा रही तो वो भी काउंट हो रहा है। तो इसके लिए आप एक और फॉर्मूला है वो यूज़ कर सकते हैं, जिसमें ना तो वो संडे काउंट करेगा ना ही वो हॉलीडेज काउंट करेगा, मतलब संडे भी नहीं काउंट करेगा हॉलीडे, बाई चांस आपने गाइस डे अगर पी यहाँ पर डाल दिया वो काउंट कर रहा है, तो ये एक ड्रॉबैक है कि मैंने पी लगाए कहीं भी लगा दिया, आपने कहीं आपको ध्यान नहीं रहा कि हॉलीडे है, मैंने वहाँ पर पी कर दिया बाई डे तो ऑटोमेटिकली वहाँ पर काउंट कर। लेकिन अगर मैं थोड़ा सा चेंज कर दूँ फॉर्मूला को, काउंट इफ लगाऊं, आई यूज काउंट इफ एस, यहाँ पर मैं एक कंडीशन की बजाय एस का मतलब है मोर देन वन, संडे भी छोड़ने हैं और उसके के लिए क्या लगाऊं, फर्स्ट तो मेरी रेंज वही रहे जो आप पहले लगा रहे थे, मेरी फर्स्ट ये हो गई, मैंने क्या लगाया रेंज मेरी क्या हुई, लेकिन क्राइटेरिया मैं क्या लगाऊंगी, अगर वो मेरी रेंज जो है, मेरी जो रेंज है रेंज जो है, और इसको मैं क्या करती रोक क्या अगर मैंने ये आगे कर दिया। सलोनी मैम यू आर नॉट ऑडिबल डियर, योर वॉइस आवाज नहीं आ रही सलोनी मैम, प्लीज रिपीट डियर। हेलो नाउ इट इज नो मैम, अभी स्टिल थोड़ा सा ब्रेक हो रही है, अभी भी ब्रेक हो रही है, अभी ठीक है मैम, आप ठीक है ओके।
तो मैंने आपको बताया था काउंट इफ्स, मतलब अगर मैं काउंट इफ लगाती हूँ तो वो हॉलीडेज और संडेज को भी काउंट कर लेगा, ठीक है? अगर आप पूरी रेंज देते हो, और फुल रेंज तो देना ही पड़ेगा काउंट इफ में, अगर मैं उसकी जगह में मैंने क्या यूज़ किया था, काउंट इफ एस, अगर मैं एस लगा देती हूँ तो फर्स्ट रेंज तो मेरी यही रहेगी, दिस रेंज जो आप लगा रहे हो पहले से ही, और पी प्रेजेंट काउंट करें, ठीक है? उसके बाद मैं एक रेंज दे देती हूँ डेज ऑफ वीक्स के लिए, कि मैं डेज ऑफ वीक में अगर संडे आए तो वो काउंट मत ना ही करे, तो मैं यहाँ पर डाल दूंगी क्राइटेरिया कि नॉट इक्वल्स टू संडे, तो संडे के इक्वल ना हो, ठीक है? एक क्राइटेरिया ये हो गया, अगर और एक क्राइटेरिया मैं क्या दे दूंगी कि हॉलीडेज के लिए, तो यहाँ पर मैं हॉलीडेज वाली रेंज, ये वाली रेंज को सिलेक्ट कर लूंगी, ठीक है? थर्ड रेंज, जस्ट अ मिनट, ठीक है? और सेकंड रेंज मेरी ये होगी हॉलीडेज, ये डेज ऑफ वीक की, और यहाँ पर मैं इसको फिक्स बना दूंगी, ठीक है? डॉलर साइन डाल दूंगी, कोमा, इसकी क्या रेंज है कि नॉट इक्वल्स टू संडे, जो संडे के इक्वल ना हो तो वो आए, तो वो काउंट हो, ठीक है? कोमा, नेक्स्ट फॉर द हॉलीडेज की, हॉलीडेज की मैं रेंज ले लूँगी ये वाली, ठीक है? और इसको भी मैं क्या कर दूँगी, डॉलर साइन लगा दूँगी, इसको भी फिक्स कर दिया, और कोमा ज़ीरो, कि ज़ीरो हो तो वो काउंट ले, मतलब जहाँ पर ज़ीरो है ना वहाँ वहाँ पर वो ले, ज़ीरो है तो वो काउंट करे। मैम आपने पूछा था कि ज़ीरो के बजाय हम क्यों नहीं ले सकते, तो इसलिए कि काउंट टिप्स करना था कि ज़ीरो है तो वो काउंट करे, अदरवाइज वो काउंट नहीं करे, ठीक है? दैट्स वाई आई एम टेकन हियर ज़ीरो, ठीक है? एंटर प्रेस, ठीक है मैम, इसी के लिए मैंने इसको यूज़ किया था, ठीक है? तो जस्ट अ मिनट, इसको थोड़ा सा मैं बड़ा कर देती हूँ, हाँ अभी दोबारा से लेते हैं, इफ सॉरी काउंट इफ एस, और सिलेक्ट कर लेते हैं पूरी रेंज जो मेरी है, सी एट है, सी सेवन है, सॉरी सी सेवन, तो आप ले लो सी सेवन से आपकी लास्ट रेंज जो है ए जी सेवन, ओके कोमा पी, ठीक है? सेकंड मेरी रेंज जो है डेज ऑफ वीक के लिए सी डॉलर फाइव, हाँ सी डॉलर फाइव मैंने फिक्स कर दिया है, कहाँ तक लेना है मुझे, ए जी डॉलर, या ए जी डॉलर फाइव, ठीक है? ये वाली रेंज आ गई, देखो वो हाईलाइट भी हो रही है, ये किसके इक्वल ना हो, नॉट इक्वल्स टू संडे, ठीक है? थर्ड मेरा जो है वो मेरा हॉलीडेज का रेंज है, ठीक है? तो इसके लिए मैं लूँगी सी डॉलर फोर टू ए जी डॉलर फोर और कोमा ज़ीरो, ठीक है? यहाँ पर देखो सिर्फ मेरे जो अदर्स डेज के हैं वही काउंट करेगा, जो संडे और हॉलीडेज के हैं वो काउंट नहीं करेगा, ठीक है? अब मैं दोबारा से यहाँ पर तो ड्रैग एंड ड्रॉप भी करके आप पूरी रेंज दे सकते हो। अब यहाँ पर मैंने जहाँ जहाँ मैंने पी लिखा था ये काउंट नहीं कर रहा है, देखो मैंने यहाँ पर वन टू थ्री और फोर, ये फोर ही काउंट कर रहा है, यहाँ पर जो मैंने लिखे हैं वो काउंट नहीं कर रहा है, ठीक है? आप अगर चाहते हो कि मैं पी अगर लिखूँ तो वो हाईलाइट मतलब नज़र भी ना आए पी मेरे को, तो वो उसके लिए मैंने आपको जो क्राइटेरिया बताया था उसमें आप यूज़ कर सकते हो। जब हमने क्राइटेरिया यूज़ किया था कि यहाँ पर मैंने एक कंडीशनल फॉर्मेटिंग का क्राइटेरिया यूज़ किया था यहाँ पर, कि ये फॉर्मूला था कि जो अगर रेड पे मैं कुछ भी लिखूँ तो वो यहाँ पर ब्लैक नज़र आ रहा है, तो आप इसको एडिट कर सकते हो और यहाँ पर फॉर्मेट में जाके आप फॉन्ट का कलर भी रेड कर सकते हो। तो वहाँ पर से देखो अगर मैं यहाँ पर टाइप भी करूँगी तो आपको नज़र नहीं आएगा, तो इसी तरह से आप ग्रीन के लिए भी कर सकते हो।
ठीक है, इसी तरह से आप क्या कर सकते हो, ग्रीन के लिए भी यूज कर सकते हो कि ग्रीन पे भी मुझे नजर ना आए, तो ग्रीन वाला क्राइटेरिया आप यूज कर सकते हो जो मैंने अभी यूज किया। कैसे यूज किया कि मैंने कंडीशनल फॉर्मेटिंग में मैनेज टूल में गई, रेड वाले को एडिट किया, यहाँ से मैंने फॉर्मेट में टेक्स्ट कलर भी चेंज कर दिया, उसका रेड कर दिया। ठीक है, तो टेक्स्ट कलर अगर मैं डालने की कोशिश भी करूँगी तो वो नज़र नहीं आएगा और वो काउंट तो होगा ही नहीं। तो दिस इज़ बेटर वन देन काउंट इफ। ठीक है, अगर आपको कुछ सेल्स को हाइड करना है, कुछ रोज को हाइड करना है, तो आप जस्ट सिलेक्ट द रेंज, या आपके इतने डेज नहीं होते हैं तो आप सिलेक्ट करके किसी भी रेंज को आप हाइड कर सकते हो, अनहाइड कर सकते हैं। जैसे ये राइट क्लिक किया और आपने इसको क्या कर दिया, हाइड कर दिया, देखो उतनी रेंज के आगे आपकी हिडन हो गई। और अगर आपको दोबारा से चाहिए, जस्ट सिलेक्ट इट और आप उसको अनहाइड कर सकते हो। दिस इज अ फीचर ऑफ हाइड एंड अनहाइड। यू कैन जस्ट सिलेक्ट द रोज एंड रोज, रोज को भी कर सकते हो हाइड एंड हाइड, और कॉलम्स को भी कर सकते हैं। ठीक है, हाइड, और अगर आपको अनहाइड करना है जस्ट अनहाइड। ठीक है, तो दिस इज अ फीचर ऑफ हाइड अनहाइड। और इसी तरह से अगर आपको कोई रोज को फ्रीज करना है तो आप इसको फ्रीज भी कर सकते हो। तो फ्रीज पेन, यहाँ पर फ्रीज है, आप टॉप रो को करना चाहते हो, फर्स्ट कॉलम को करना चाहते हो, तो वो आपके फर्स्ट कॉलम जो होंगे, जब आप आगे जाते जाओगे देखो एडमिशन नंबर वहीं रहेगा, तो आप इसको फ्रीज एंड फ्रीज भी कर सकते हो। एक प्रॉब्लम आपको ये आती है कि आप एडमिशन नंबर, आपकी जो अटेंडेंस होती है वो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में होती है, तो आप इसको सॉर्ट कर सकते हो, इसको सिलेक्ट कर लो और नेम वाइज जो आपका सॉर्टिंग का जो डाटा में ही सॉर्ट होता है इसको आप सॉर्ट कर दो। ठीक है, नेम वाइज आप सॉर्ट कर दो, और यहाँ पर से आप सॉर्ट करके नेम वाइज आप सॉर्ट कर सकते हो कि बी कॉलम में जो है उसमें सॉर्ट हो जाए, तो वो सॉर्ट हो गए आ जाएंगे क्योंकि ऑलरेडी सॉर्टेड है। ठीक है, तो वो सॉर्ट हो जाएंगे नेम, तो आप अपनी अटेंडेंस डाल दो, फिर जब आपको स्कूल की इसकी अकॉर्डिंग भेजनी है तो आप एडमिशन नंबर के अकॉर्डिंग तो अरेंज कर लो इसको, यहाँ इसके एडमिशन नंबर के अकॉर्डिंग आप क्या कर सकते हो, सॉर्ट कर सकते हो। तो ऑलरेडी मेरी ये सॉर्टेड लिस्ट है क्योंकि 101 से शुरू होके 109 तक जा रही है। ठीक है, अगर मिक्स्ड होते तो वो ऑटोमेटिकली वो सॉर्ट कर देते। तो आई थिंक आई होप यू अंडरस्टैंड दिस द होल शीट। तो डिफरेंट डिफरेंट फार्मूलाज हैं, क्योंकि बहुत सारे फार्मूलाज हैं कि मैं आपको इस वन सेशन में, वन आवर में नहीं हो पाएगा, हो सकता था, तो इसलिए मैंने आपको मेन मेन फार्मूलाज जो आपको यूजफुल हैं, ठीक है, तो ये मैं आपके साथ शेयर भी कर लूँ, मतलब आपको, आप रिकॉर्डिंग में बार बार देख सकते हैं कि कैसे यूज़ किया। तो काउंट इफ और इफ का बहुत रोल है हर उसमें शीट में, मार्क लिस्ट में भी इवन इफ बहुत यूज होना है, इफ काउंट इफ बहुत यूज होता है, इफ काउंट इफ और काउंट इफ एस। तो दिस इज ऑल अबाउट अटेंडेंस शीट। ठीक है मैम, इफ वी हैव प्रिपेयर्ड, एक्सक्यूज मी मैम, एंड इफ वी हैव प्रिपेयर्ड दिस शीट for the month of October, and we don't want to change this sheet itself, we want another sheet to be made for November or and so, so on and so forth. आप क्या कर सकते हैं, okay, for this ना कि आप just आप इसको download कर लीजिए, आपने mail करनी है school mail पे, आप डाल दोगे, mail कर दोगे इसको, और just आप remove कर दो इसकी attendance को, remove कर दो यहाँ से, इसको delete press कर देंगे, या clear formatting में आप जाओगे, यहाँ से delete कर दो कि मुझे ये नहीं चाहिए, और फिर आप यहाँ पर मंथ सेलेक्ट कर लो। पहले वाली शीट को आपने डाउनलोड कर दिया और मेल कर दिया, ठीक है, आपकी मेल आईडी में भी सेफ है, और मतलब आपकी उसमें आपकी मेल आईडी में भी सेफ है, स्कूल की मेल आईडी पे भी सेफ है वो। फिर आप यहाँ पर सिंपल मंथ चेंज करो तो आपका ऑटोमेटिकली हो जाएगा, मतलब आई डोंट थिंक सो कि आपको अलग से एक कोई शीट की ज़रूरत है। आप सिर्फ एक फोल्डर बनाओ अटेंडेंस शीट, और उसमें आप सिर्फ आप यहाँ से मंथ चेंज करो तो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा, और कोई किसी को कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी, मतलब ऑटोमेटिकली यहाँ से चेंज किया और टाइम भी सेव होगा इसमें, वो आप उसको यस मैम, तो यहाँ से जैसे आपको मंथ ही चेंज करना है, बाकी तो ऑटोमेटिकली सब हो ही रहा है यहाँ से। ठीक है, एक्सक्यूज मी मैम, यस, कैन यू शेयर दिस शीट विद अस मैम, मैंने तो आपको ये शीट आपसे बनवानी है। ओके, हाँ, अब आपने ये शीट बनानी है खुद से, तो आपको अगर कोई भी डाउट है तो यू कैन आस्क कि कोई डेट, कुछ चीज, कोई फॉर्मूला अगर आपको क्लियर नहीं, तो आप वीडियोस को दोबारा दोबारा देखेंगे तो आपको सारे फॉर्मूलाज आपको नजर आएंगे। ठीक है, तो अब मैं आपको एक अनदर शीट के लिए मैं बताती हूँ आपको, मार्कशीट। तो ये मैंने एक मार्कशीट बनाई है, ठीक है, तो मैं एक न्यू शीट पर जाती हूँ, ये बहुत सिंपल है वैसे,
ये मार्कशीट बहुत सिंपल है, दिस इज अ मार्कशीट, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा क्राइटेरिया इसको कॉपी कर लेती हूँ, क्योंकि ये मैंने मैनुअली डाला हुआ है, जो मार्क्स डाले हुए हैं मैनुअली डाले हुए हैं, मैंने आपको सिर्फ फार्मूला बताना है। तो मैं इसको कॉपी पेस्ट कर लेती हूँ और फार्मूला हटा देती हूँ, कॉपी पेस्ट कर देते हैं। ठीक है, तो मैंने ये कॉपी कर लिया, यहाँ आप हेडिंग वगैरह जो भी डालना चाहते हो डाल सकते हो। तो ये मेरे मैनुअली मैंने फीड किया हुआ है, डेट ऑफ बर्थ तक मैंने मैनुअली फीड किया है, ठीक है। अब यहाँ से मैं सारे फार्मूलाज को रिमूव कर देती हूँ। ठीक है जी, तो अब मुझे पता करना है कि जैसे पहले मैं एक सिंपल सा फार्मूला जो आपको अभी यूज़ होना है वो बता देती हूँ, कि जैसे मेरा एक न्यू शीट ले लेते हैं, जैसे आपने COA1 में मार्क्स डाले हैं और COA2 में मार्क्स डाले हैं, CO3 में मार्क्स डाले हैं और CO4 में मार्क्स डाले हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं मार्क्स डाल देती हूँ, आउट ऑफ 20 आपने लिए हैं। अब आपका एक फार्मूला इसमें बहुत काम आएगा जो अभी आपको यूज़ होगा, तो मैं पहले ये बता रही हूँ। और मैंने ले लिए CO4 के मार्क्स भी, मैंने एंटर कर दिए। अब आप चाहते हो कि यहाँ पर जो मेरे टोटल मार्क्स हों वो मैं एक ऐसा फार्मूला लगाऊं कि वो बेस्ट 4 या बेस्ट 3 जो भी आप लेना चाहते हो कि वो बेस्ट मार्क्स चूज करे और मेरा टोटल निकाल दे। यानी कि जैसे 1 to 8 में तो आई थिंक कि बेस्ट आउट ऑफ 3 है, या बेस्ट आउट ऑफ 4, मतलब बेस्ट आउट ऑफ 3 में से ले, इसमें से जो बेस्ट हैं वो ले ले, 3 बेस्ट ले ले, 3 बेस्ट का काउंट करना है या बेस्ट 2 का काउंट करना है आउट ऑफ 4 या आउट ऑफ 3। तो उसके लिए फार्मूला क्या लगाऊंगी, सम ले लेंगे। सिंपल फार्मूला है कि ब्रैकेट स्टार्ट लार्ज, एक अनदर फार्मूला है लार्ज, और आप रेंज सिलेक्ट कर लो कि मेरी ये रेंज है, ठीक है। और अब मुझे यहाँ पर कितने बेस्ट चाहिए, 1 चाहिए तो मैं 1 ले लूँगी, 2 चाहिए तो 2, 3 चाहिए तो 3, तो मुझे 2 बेस्ट चाहिए आउट ऑफ 4, ठीक है। और ये ब्रेसिस लगाई है मैंने, ठीक है। थोड़ा मैं साइज बड़ा करती हूँ, दोबारा से बताती हूँ, साइज बड़ा कर लेते हैं। इक्वल, आप नोट डाउन कर लीजिए, इक्वल सम लार्ज राइट ब्रैकेट स्टार्ट सिलेक्ट द रेंज, ठीक है। और आई यूज ब्रेसिस हियर कि अगर मुझे 1 चाहिए तो 1, 2 चाहिए 2, 3 चाहिए 3, बेस्ट चाहिए तो 3 बेस्ट लें, बेस्ट चाहिए तो 2 बेस्ट लें, और क्लोज द ब्रैकेट। इक्वल सम लार्ज आउट ऑफ 1, 2, 3 बेस्ट चाहिए या 2 बेस्ट चाहिए, और सॉरी ब्रैकेट भी रखेंगे, एक ब्रैकेट और। तो देखो ये ऑटोमेटिकली उसने 25.5 किया, तो उसने कौन कौन सा लिया होगा, 13 लिया होगा, 12 और 12.5 लिया होगा। तो आप करके देख लीजिए मैनुअली, 12 प्लस 12.5 प्लस 13, तो ऑटोमेटिकली ये आपका कैलकुलेट करेगा, वो इन तीनों को ले लेगा, ठीक है। ये अगर मैं 2 लेती हूँ तो यहाँ पर आप 2 लगा दो तो वो 2 बेस्ट लेगा,
तो टू बेस्ट में ये टू आ जाएंगे, ये दोनों आए हैं, ठीक है 25.5. तो ये तो हो गया 1 to 8 के लिए कि अगर आपको क्योंकि आपको जो लेने हैं वो बेस्ट टू लेने हैं आउट ऑफ 4 या आउट ऑफ 3, मतलब जितनी आपकी वो हैं असेसमेंट्स हैं. अब 9th and 12th हमें क्या करना है कि हमें दो तो फर्स्ट जो ऑफलाइन है वो लेनी है और एक ऑनलाइन लेनी है, ठीक है. तो उसके लिए मैं क्या लगाऊंगी इक्वल. इसमें एक ये फ़ायदा भी है कि अगर मैं यहाँ पर एबसेंट भी हो जाती हूँ तो मेरा फार्मूला गलत नहीं होगा अगर मैं यही इस तरह से यूज़ करती हूँ. नहीं तो अगर आप मैनुअली यूज़ करोगे तो यहाँ पर वो जीरो को काउंट नहीं करेगा. अगर मैं सिंपल, अगर मैंने यहाँ पर एबसेंट लगाया, आप सिंपल प्लस कर रहे हो ये इस वाले फार्मूला से जो हमारी रेंज होती है इसको वो ऐड नहीं करेगा तो यहाँ पर वैल्यू की एरर आ जाएगी, ठीक है. तो अगर आप सम यूज़ करके करते हैं तो आपको कोई एरर नहीं आएगी. तो ये वाला फार्मूला इसको यूज़ कर सकते हो, इक्वल सम लार्ज ये पूरी रेंज, अगर दो बेस्ट चाहिए तो दो बेस्ट, थ्री बेस्ट चाहिए तो थ्री बेस्ट. और 9th to 12th आप क्या करेंगे इक्वल सम. तो मुझे ये फर्स्ट टू तो लेनी ही लेनी है, ठीक है ब्रैकेट क्लोज, ये फर्स्ट टू मेरी मैंडेटरी है प्लस लार्ज. और इस रेंज में से इस इन दोनों में से, ये दोनों ऑनलाइन है तो इसमें से मुझे वन बेस्ट चाहिए तो मैं वन ले लूँगी, ठीक है. तो अब एंटर प्रेस करेंगे तो ये इन दोनों को उसने इन दोनों को प्लस किया और इसमें कोई वैल्यू नहीं है लेकिन अगर मैं वैल्यू डाल देती हूँ तो ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो जाएगी. ये तो मैंडेटरी है, इसमें से उसने एक को ले लिया तो 13 को ले लेगा, 20 + 13 = 33, ठीक है जी. ये फॉर्मूला अब अभी आपको ज़रूरत होगी क्योंकि ये हमें ज़रूरत है कि हमें ये बेस्ट जो लेने हैं उसमें. Excuse me, ma'am. Saloni, ma'am. अभी जो आपने बताया वो बताया कि CO8-3 और CO4 जो है वो इनमें से हमें बेस्ट में से एक लेना है फॉर्म्स का, ठीक है. ऑनलाइन मैम, ऑनलाइन में ना, तो आप वहाँ पर मेंशन कर दो ना ऊपर कि यहाँ पर ये ऑफलाइन है, वो हेडिंग में मेंशन कर दो कि इट इज ऑफलाइन, ऑफलाइन या फॉर्म्स लिख दो, मतलब जो भी आप हेडिंग. मैं ये कह रही हूँ कि सपोज मैंने CO1 एक फॉर्म्स है और एक CO4 फॉर्म्स है, उस केस में फिर फॉर्मूला बदल जाएगा ना मेरा. हाँ तो मैम आप, अच्छा आप कह रहे हो कि दो असाइनमेंट्स हैं और साइड वाली दो जो हैं फॉर्म्स हैं, फिर क्या फॉर्मूला है. फिर आप क्या कर सकते हो कि इसमें ही थोड़ा सा चेंज कर दो कि आप रेंज ना लेके अलग अलग सेल ले लो फिर आप, कि ए एक तो मेरा है A1 मैंने लेना है, सॉरी A2 लेना है और एक मुझे लेना है, फिर मेरा फॉर्मूला चेंज हो जाएगा मैम. फिर मैं यहाँ पर से इसको हटाती हूँ एक बारी. तो अगर आपने लिया A2 मेरा ये फर्स्ट सेल और मैंने A3 भी लेना है तो आप कोमा डाल दो A3, ठीक है, प्लस फिर लार्ज. अब ये दो मेरे फिक्स्ड हैं, अब इसमें भी आप लगा सकते कि कोमा कि मेरे जो अब हैं A2 और A3, सॉरी A3 नहीं, सॉरी B2 ये आपने लिया और प्लस आप लार्ज ले लो कि मुझे ये लेना है B2 और D2, तो यहाँ पर आप कोमा डाल के कर सकते हो B2, D2, आपको जो बेस्ट चाहिए वन. ये देखना पड़ेगा कि ये वर्क कर रहा है कि नहीं, तो ये नहीं वर्क करेगा, तो वर्क करता है कि सम ले लो इन शीट का. ये सम तो करता है वो प्लस लार्ज. आज अब इसमें से मुझे चाहिए, तो मैम आप ऐसा कर सकते हो कि इसमें आप कंबाइन कर लो दो अलग अलग ना करके, एक कंबाइन भी कर सकते हो क्योंकि ये वर्क नहीं कर रहा है क्योंकि यहाँ पर एक कोमा नहीं लेगा क्योंकि ये एक पूरी एरे चाहिए इसको, जो लार्ज है ना इसको पूरी एक एरे चाहिए. एरे का मतलब होता है जो कंटिन्यूस सेल होते हैं, एरे का मतलब कंटिन्यूस सेल, कंटिन्यूटी चाहिए. तो आप हमें कॉलम हटा के कॉपी पेस्ट अपने साथ साथ करने पड़ेंगे. हाँ मतलब आप एक साथ उसको भी अलग से भी क्यों, मतलब आप यहाँ पर ऑफलाइन एक साइड पे कर लो, ऑनलाइन एक साइड पे कर लो. हाँ. ये कर सकते हैं कि ऑफलाइन है क्योंकि यहाँ पर मुझे एरे चाहिए, तो ये मेरी एरे जो होती है वो आपकी कंटिन्यूस चलती है, जो इसके फॉर्मूला की रिक्वायरमेंट है, इस फंक्शन की रिक्वायरमेंट है.
ठीक है, लार्ज, ठीक है, तो उसमें मुझे एरे चाहिए, तो एरे मेरी जो कंटिन्यूज होनी चाहिए, तो इसलिए मेरे को ये लेना पड़ेगा, ठीक है, इस तरह से. क्लियर, ये फॉर्मूला क्लियर हो गया. सम और लार्ज का कम्बिनेशन यूज़ करके हम 9 टू 12 में ये वाला यूज़ करेंगे, और अगर आपका दूसरा है वो तो ईजी है, सिंपल. दैट मीन्स ये फॉर्म्स और असाइनमेंट्स अलग अलग करनी पड़ेंगी पहले. हाँ मैम, कॉपी पेस्ट ही करना पड़ेगा ना, आपने अलग अलग, मैंने इकट्ठी रख लो, मतलब एक असाइनमेंट एक साइड पे कर लो, फॉर्म्स एक साइड पे कर लो, बोर ही तो है, आपको कॉपी पेस्ट ही करना है उसको, कॉपी पेस्ट. नहीं, नो प्रॉब्लम. Ma'am, just verifying something, Saloni ma'am. For example, there are some teachers who are taking 3 offline tests and 1 online. In that case, the formula can be, just in case if we take the first column, A column for putting in the online test forms, wala, then the formula can be sum A2 plus large B2 to D2, 1-2. हाँ, मतलब मैम अगर आप चाहते हो कि इस तरह से लेना चाहते हो तो वो अकॉर्डिंगली आपकी रेंज के अकॉर्डिंग आपको वर्क करना पड़ेगा, कि अगर आपने 3 ऑफलाइन में से 2 बेस्ट लेनी है ना, आप ये कह रहे हो ना. हाँ जी, आपने 1 ऑनलाइन आपकी कंपलसरी है जैसे, है ना, और 3 आपने, हाँ, तो उसके अकॉर्डिंग फिर आपने 2 लेनी है, तो यहाँ पर कॉमा 2 आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा. हाँ, और ये सम होगा, सम विल बी ओनली द फर्स्ट कॉलम. हाँ, वो आप, हाँ, एक कॉलम का सम करना है, प्लस ये मैं प्लस लगा ही रही हूँ, तो सिंपल आप ए टू भी लिख सकते हो, लेकिन उस केस में अगर आप एब्सेंट मार्क करोगे वहाँ पर, वो एब्सेंट है बच्चा, तो वो फिर कैलकुलेट नहीं करेगा, ठीक है. अगर आप सम यूज़ करोगे तो वो कैलकुलेट करेगा, फिर वो आप चाहे एब्सेंट लगाओ, वो यहाँ पर एब्सेंट भी, क्योंकि आप एब्सेंट शो करना चाहते हो तो आप शो कर सकते हो, तो उसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी. अब सिंपली आप अगर फॉर्मूला करते हो तो वो फिर वो वहाँ प्रॉब्लम आएगी. तो इसमें सम ए कर चलेगा मैम, सिर्फ सम ए टू? हाँ जी, बिल्कुल चलेगा मैम. मैं यहाँ पर प्लस, आपने देखा नहीं, मैंने यहाँ पर प्लस साइन भी यूज किया है, यहाँ पर मैंने प्लस साइन यूज किया है. ठीक है, ठीक है मैम, ओके. हाँ, यस, यू ट्राई इट, ठीक है. अब मैम, कैन वी मूव फर्दर? और बस मैम इतना ही. बहुत ज्यादा दिमाग में चला गया, इसको हैंड ऑन एक्सपीरियंस करने दो. मैं आपको ना एक शीट शेयर करूंगी जिसमें मैंने कुछ फॉर्मूलाज लगाए बनाए हुए हैं, सारे फॉर्मूलाज की एक शीट है, मैं ये शेयर कर लूंगी आपके साथ, ठीक है. वो अटेंडेंस शीट तो आपको बनानी, इसमें सारे फॉर्मूलाज हैं जो आपको चाहिए, जो आपको रिक्वायर्ड है ना, सारे फॉर्मूलाज मैंने यहाँ डाले हुए हैं, लेकिन वो किसी और सेंस में है, ठीक है. लेकिन जो मैंने आपको बताया, तो वो आपको अगर वही भी डाउट है तो वो आपको वीडियो देखनी पड़ेगी. Right, ma'am. So I think we can come to a close with this for this session. We have learned how to make automated attendance sheets, and second is how to calculate our marks accordingly, whatever conditions we are going through or we are putting in. Ma'am, assessment mode bata denge aap? Yes, ma'am. Ma'am, I would just take a minute if you allow me. Just a sure, minute. Ma'am. Am I audible to everybody? Yes, ma'am. Well, I would just like to tell Saloni that the assessment mode has to be different in this particular module. It should not be forms. Yes, ma'am. Because it should be practical. I will take practical. And to all the participants, I would request you, see, it is very easy if we get ready-made materials and then we, it's like ordering a parcel from Swiggy every day, then it is fine. We don't have to cook at home. But suddenly, if there is a lockdown and you are supposed to cook, then you will be unaware of even the ingredients. So I think it's a great service that we are getting through this training. And I would request all of you, since now the time is also permitting us, to learn from what we are doing during these Sundays. I know it's a bit hectic because we are using a Sunday also, but I think it is adding on to the value of what we have to offer. And it will make us more efficient. It will make us more, error-free in our work.
we don't have to depend on others for our formats and other things. So please make sure that you are practicing. Do not borrow it. Do not consult with others and share things. If you really want to progress in your work, please do make sure that you are using this training in the right sense. So Saloni, please give some practical work, and it can be in the work of attendance that they are already doing for September. Yes, ma'am. So whichever sheets they are using, they can either download it and then enter the formulas, or they can prepare their own attendance sheet. And Harmanjeet ma'am, I would request you, for the attendance, you can have a separate folder in the training, and the teachers can upload their attendance sheets over there, whatever they are learning through this training. Would that be should I put that one in this channel training channel? I mentioned yes, ma'am, assignment we can put the assignments in FPA training, because in this channel it is not possible to give the assignments. No issues, you can put it in the FPA, but don't put it in the shared files, because it will be a confusion for the teachers later on. What is their training material and what is the attendance that they have already entered? So such confusion should be avoided. So you can either use training channel or FPA. So ma'am, Saloni ma'am can use the FPA training channel, because that's in the class configuration. Or wahan par wo assignment de dengi and everyone puts up the Excel sheets there itself. We are just like the students do. If it is possible, we can give group assignments. Don't give the same assignment to all the teachers. Let's make it a little more interesting by making it, for different groups. That also can be considered. It's a suggestion, but it can be considered. Okay, ma'am, we can work upon it. Saloni ma'am and I will work upon it. And kal tak mere khayal se assignment will be posted in the FPA training channel. You can do it even day after. Take a day more. But let the teachers during that time, teachers, I would request you all to please practice it whenever you have time, today evening or tomorrow, whenever time permits you. Please practice it on your own. The video is already available. So if you have a phone and a desktop at home, you can listen to the audio of the recording, and side by side, you can do it on the desktop or the laptop. It would be much better also, I believe, because planning it in that way, so that I'll share it with you. So that way, make sure. Next time we will learn this report card. I will show you the report card, just a preview. This is a report card of a student, and just type the roll number and it will change the all the data according to this sheet. So this is very useful. Or aap isko PDF download kar sakte hain. You can download as a PDF and send it to the student individually. Aap agar aap individually send karna chahte hain, har student ko apna hi report card nazar aaye aur kisi ka nahi, to you can send use this format. That's a very good idea. Just before we close, and I give the final word to Saloni and Harmanjeet ma'am, I have two things to just bring it to your notice, which we'll be doing in the next 2 weeks. Since we are all together, I think this is what I have to say. One is that, as you are aware, the government is in the unlocking process. And as I mentioned, the government is likely to issue the orders very soon. So we have requested Madam Harpreet to prepare the roster for teachers. That means approximately 50% of the teachers will be attending school on particular days, not all the days, but maybe 2 days or 3 days in a week on an alternate basis. So from October 1, we might be sharing the data with you next week. So kindly be ready. Please make sure that your time schedules are getting fixed accordingly. I'm giving you a prior information so that you are not having any difficulty. You almost have a week and a half